हाई फ्रेंड, जियो F90 मॉडल है। इसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम है फ्रेंड। चार्जिंग को निकालने के बाद चार्जिंग कनेक्टर भी निकल चुका है। तो आप किस तरह इसको फाइंड आउट करोगे फ्रेंड, मैंने आपको दिखा रहा हूँ चार्जिंग कनेक्टर को। तो देखिए फ्रेंड, चार्जिंग पिन के जो आप कनेक्टर रहते हैं फ्रेंड, और निकल चुका है। ठीक है, इसी तरह हो चुका है। तो आप किस तरह इसको फाइंड आउट करना है फ्रेंड, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखना। इसको जंप पार करना पड़ेगा। तो जंप पार करने के लिए एक चार्जिंग कनेक्टर को ले लेना है। तो मैंने चार्जिंग कनेक्टर को ले लेता हूँ। जिस कनेक्टर लगता है फ्रेंड, वो कनेक्टर आपको ले लेना है, सेम कनेक्टर। ठीक है, चार्जिंग जैक को ले लेना है। चार्जिंग पिन, चार्जिंग कनेक्टर, चार्जिंग जैक जो भी बोलते हैं फ्रेंड। ठीक है, इसको ले लेना है। उसके बाद आपको सोल्डरिंग करके 3 वायर जंपर लगाना। तो मैंने जंप पार कर लेता हूँ फटाफट। वीडियो अंत तक ज़रूर देखना। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल को नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब। तो मैंने एक चार्जिंग जैक को ले लेता हूँ। उसके बाद सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो मैंने सोल्डरिंग कर लिया हूँ। उसके बाद आपको 3 वायर जंप पार करना है। तो मैंने 3 वायर जंप पार कर लेता हूँ। उसके बाद आपको दिखा रहा हूँ। तो मैंने 3 वायर जंप पार कर लिया फ्रेंड। आपको इसी तरह जंप पार कर लेना है। ठीक है, सेम इसी तरह आपको जंप पार कर लेना है। 3 वायर जंप पार। आपकी एक भी पॉइंट नहीं रही तो 4 आपको जंप पार करना पड़ेगा। 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर बाद दे देना और 5 नंबर। ठीक है, 5 नंबर ग्राउंड होती है। तो मैंने इसके बाद चार्जिंग पिन को लगा लेता हूँ। आप जिस तरह चार्जिंग पिन को लगा रहे हैं उसी तरह आप चार्जिंग पिन को लगा लीजिए। मैंने चार्जिंग पिन को लगा लिया हूँ। ठीक है, उसके बाद जंप पार करूँगा। आप वीडियो अच्छे से देखना फ्रेंड, जंप पार कहाँ से मैंने कर रहा हूँ। ठीक है, सेम उसी तरह आपको जंप पार करना पड़ेगा। 100% आपकी जो चार्जिंग प्रॉब्लम रहेगी फ्रेंड 100% सॉल्व हो जाएगा। ये फर्स्ट वाला भी बैट की सप्लाई में जाएगा प्लस पॉइंट में। ठीक है, मैंने आपको अच्छे से बता रहा हूँ फ्रेंड। फर्स्ट पॉइंट को यहाँ पे जंप पार देना है। ठीक है, पहला नंबर। सेकंड नंबर DM में दे देना है फ्रेंड। ठीक है, वहाँ पे आप लिखा रहेगा फ्रेंड DM। ठीक है, उसके बाद DP में दे देना है 3 वायर जंप पार दे देना है। ठीक है, चौथी नंबर आपको कुछ भी नहीं करना है। 5 नंबर जो पॉइंट है फ्रेंड वो ग्राउंड की होती है। ठीक है, अगर 5 नंबर पिन भी नहीं रहते फ्रेंड, आपको 5 नंबर पिन ग्राउंड में जंप पार कर देना है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड, मैंने कहाँ से लेकर कहाँ तक जंप पार किया हूँ आपको अच्छे से दिखा रहा हूँ। ये फर्स्ट नंबर भी दे देना है, प्लस पॉइंट किया फ्रेंड। ठीक है, एक ग्राउंड है GND, यहाँ पे ग्राउंड में जंप पार दे देना है। ठीक है, GND में। उसके बाद सेकंड नंबर DM में देना है और 3 नंबर DP में देना है। ठीक है, ये फर्स्ट नंबर है फ्रेंड। ठीक है, सेकंड नंबर DM, 3 नंबर DP में देना है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको चार्जिंग में लगा के दिखाऊंगा फ्रेंड चार्ज हो रहा है कि नहीं। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड, मैंने आपको चार्जिंग में लगा के दिखा रहा हूँ। तो चार्ज हो रहा है फ्रेंड। उसके बाद मैंने आपको बैटरी से भी लगा के दिखाया ना फ्रेंड चार्ज हो रहा है कि नहीं। ठीक है, अगर डायरेक्ट 50% दिखाए तो फेक चार्जिंग है फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, आपको 50% चार्जिंग नहीं दिखा रहा है।
14% चार्ज है, ठीक है। 14% चार्ज है फ्रेंड, और बिल्कुल ओके है, ठीक है। अगर 50% चार्ज दिखाई देता है तो फेक चार्जिंग है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।